السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في فرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية قال النبي صلى الله عليه وسلم تجوزوا الودود الأولود فإني مكاثر بكم الأمم معزز و مکرم خواتین اسلام عفیفہ ہماری ماں اور بہنیں ہر قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا کبریائی برتری اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے لیے خاص ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہی اس کائنات کو بنایا ہے اور اس کائنات کو بنانے کے بعد اللہ رب العالمین نے ہمیں اس میں لا کر بسایا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جتنی بھی تعریفیں بیان کی جائیں کم ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا مزید احسان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے دین کے لیے اور اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سننے کے لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں قبولیت سے نوازا جس کا صلہ یہ ہے کہ ہم یہاں پہ موجود ہیں. آج کے درس کا عنوان ہے شادی بیاہ اور ہماری ذمہ داریاں. الحمدللہ ہماری اس بستی میں ایک شادی کا ماحول ہے لیکن ہم یہ جانتے ہیں اور جاننا ضروری بھی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہمارے لیے آئیڈیل بنایا ہے، نمونہ بنایا ہے. تو ہمیں اگر ہم نے جو کام کرنا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے اصولوں پر اگر کیا جائے تو یقیناً یہ شادی بیاہ کی محفلیں انعقاد کرنا، منعقد کرنا اور اس میں کار خیر انجام دینا، یہ سب ہمارے لیے خیر کا ذریعہ بنے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ رعد میں اللہ رب العالمین کا ارشاد گرامی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ آپ سے پہلے بھی ہم نے بہت سارے رسول بھیجے، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اللہ رب العالمین نے بہت سارے رسول بھیجے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ آگے مزید کہہ رہا ہے ہم نے ان تمام نبیوں کو بیوی بچے والا بنایا. اس سے بات واضح ہوتی ہے کہ شادی بیاہ کا چلن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے بھی جتنے نبی آئے، یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک نظام بنایا. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا کہ ہم نے انسان کو جوڑا جوڑا پیدا کیا ہے. أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا انسان تھک ہار کے اپنے کام کاج سے اپنے گھر کی طرف رجوع ہوتا ہے، تو یقین اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو نظام بنایا ہے اس نظام کے ذریعے سے انسان سکون حاصل کرتا ہے اور پھر تازہ دم ہو کر اپنے کام کاج میں لگ جایا کرتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکاح آدھا ایمان ہے. نکاح جو ہے آدھا ایمان ہے، گویا کہ جس نے نکاح جیسے اہم فریضہ کو انجام دیا، چاہے وہ اپنا بچہ ہو چاہے وہ اپنی بچی ہو، نکاح کے بندھن میں اگر ہم نے اسے بات دیا تو گویا کہ آدھے ایمان کے وہ کام آدھا ایمان کے مرتبے کو پہنچ گئے، گویا کہ وہ آدھے میں انہیں فکر کرنی ہے، یعنی ہمیں آدھی فکر اور کرنی ہے اس کے ایمان کے مکمل ہونے کے لیے، باقی آدھا ایمان اس نے حاصل کر لیا صرف اور صرف نکاح کر دینے کی وجہ سے. لیکن اس میں اکثر کمیاں آ جایا کرتی ہیں. بعض لوگ یہ ہیں کہ نکاح کرنے کے لیے مالدار لڑکوں کو منتخب کرتے ہیں. بعض خواتین ایسی ہیں جو جس گھر سے لڑکی کو لانا چاہتی ہیں وہ یہ چاہتی ہے کہ کم سے کم ہمارے بچوں کو تکلیف نہ پہنچے. بعض رشتے ایسے ہوتے ہیں جو مالدار لڑکیوں کو ڈھونڈا جاتا ہے، گویا کہ تال مل نہ بیٹھنے کی وجہ سے وقت گزر جایا کرتا ہے. آج کل شہروں کا یہ حال ہے کہ لڑکیاں حد بلوغت کو پہنچنے کے بعد بھی اپنے گھروں کے اندر بن بیائے بیٹھی ہیں. اس کی وجہ خاص یہ ہے کہ ان کو بڑی بڑی ڈگریوں کی تلاش ہوتی ہے اور وہ لڑکوں میں وہ چیزیں نہیں پائی جاتی، تو لہٰذا کوئی نکاح کرنا پسند نہیں کرتا اپنے بچے کی اپنی بچیوں کی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول بتائے ہیں کہ ہمیں کیسی بہو ڈھونڈنی چاہیے اور اس کے اندر کوالٹی کیا ہونا چاہیے، یا ہم اگر داماد ڈھونڈ رہے ہیں تو اس داماد کے اندر کیا کوالٹی ہونی چاہیے.
तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को हमारे लिए नमूना बनाया है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिकली तौर पर अमल करके हमें बताया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर हमें बहू मुंतखब करना हो तो उसके अंदर क्या क्या क्वालिटी होती है और हम कौन सी क्वालिटी को ढूंढते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़की के इंतखाब के लिए एक मियार मुकर्रर किया है। वो मियार क्या है? तुनकहुल मरअतु बिअरबाइन, औरत के अंदर ये चार क्वालिटी होनी चाहिए जिससे हम अपने बच्चे का निकाह करना चाहते हैं। लिहसबिहा लिमालिहा, वो माल दौलत वाली होनी चाहिए। माल दौलत की हर एक को तमन्ना होती है कि कुछ बहू आए हमारे घर भी कुछ चीजें लेकर आए, या हमारे बच्चे को नकारा बच्चा है मेरा, कुछ उसको रोजगार मिल जाए, इस तरीके से हमारी फिक्रें होती हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिमालिहा, बहू को मुंतखब की जाती है तो उसके माल को देखा जाता है, वली हसबिहा, उसके हसब व नसब को देखना चाहिए, वली जमालिहा, कुछ लोग उसकी खूबसूरती को देखने में रहते हैं, लिहाजा हमारे अपने बच्चे के लिए लड़का पसंद ही नहीं आता। क्यों? ताकि हम उसे एक अच्छा हसीन व जमील हम लड़का ढूंढ रहे होते हैं अपनी बच्ची के लिए। लिजमालिहा, लेकिन इसमें अक्सर लोग धोखा खा जाया करते हैं। बाज मरतबा होता यह है कि हुस्न के चक्कर में इंसान ऐसा गोता लगाता फिरता है कि वो तो चीजें हासिल नहीं होती, लेकिन हम धोखा जरूर खा जाते हैं हसीन व जमील बहू ढूंढने के चक्कर में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आखिरी मियार बताया है, वलिदीनिहा, दीनदारी को देखना चाहिए। तो सबसे पहली शर्त यह है, मालिहा, उसके माल व मताओं को देखना चाहिए, या हसबिया, कि उसका हसब व नसब कैसा है वो उसको देखना चाहिए, वली जमालिया, उसकी खूबसूरती को देखना चाहिए, वली दीनिया, उसकी दीनदारी को देखना चाहिए। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस पर मोहर लगा दी है, आज हमारा नजरिया ये है कि माल मिल जाए, हमारा नजरिया ये है कि हम अच्छे आला हसब व नसब वाले शुमार किए जाएं, कि ये सैयद साहब की है, ये पठान साहब की है, ये फलां साहब की है, यानी ऐसी बहू हम लेके आए, गोया कि हमारा मियार बिल्कुल कमतर है, लेकिन हमने बड़े घराने से बहू लेकर आई ताकि हम फख्र करें, अरे हमें तो फलां अच्छे घराने से मैं बहू लेकर आई, ये हसब यहाँ इसकी भी कोई हैसियत नहीं। वली जमाल, यहाँ हुस्न के जरिए से इंसान अक्सर धोखा खा जाता है। जैसे ही इंसान के जिस्मों पर बुढ़ापे की हवा, बुढ़ापे की आमद होती है, तो यकीनन हमारे चेहरों के ताने बाने को खींच कर रख देती है और हमारे चेहरों के अंदर सिम्टन शुरू हो जाया करता है, इंसान देखने में भी अच्छा नहीं मालूम होता, लिहाजा हुस्न जमाल की भी कोई हैसियत नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिर में बयान किया, वलिदीन यहाँ फजफुर बिजातिद्दीन तरबत यदाक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लिहाजा तुम्हारे हाथ खाक आलूद हो, दीनदार लड़की ही से निकाह करना। यानी अगर हम अपने बच्चे के लिए अगर हम बहू मुंतखब करना चाहते हैं तो हमें दीनदारी को सबसे पहले देखना चाहिए, लेकिन इससे तो हम कोसों दूर हैं, दीनदारी को हम नहीं देखते, हम मुआजना नहीं करते। जिस घर से हम जिसकी लड़की को हम लेकर आ रहे हैं उसके वालदेन का किरदार, उसका अखलाक कैसा है, जिस घर में वो पली बड़ी है, जिस माहौल में पली बड़ी है वो माहौल कैसा है, लिहाजा हम ये समझते नहीं, अंदाजा लगाते नहीं, यूं ही किसी के घर से हम निकाह का पैगाम हमने भेजा क्विकली दो चार दिन पहले और फौरन हम बहू को हम लेकर आए अपने घर और हमारा घरेलू निजाम दरहम बरहम हो गया। इसका आसान सिंपल सा तरीका यह है कि निकाह के लिए सबसे पहले एक रस्म की जाए और रस्म करने के बाद लड़के को बंधन में लिया जाए और लेने के बाद उससे कुछ दिन तक छोड़ दिया जाए। छोड़ने के बाद उसी इलाके का कुछ अच्छा आदमी जो हमारा अपना खास है, वो हमारा अपना रिश्तेदार है, लेकिन वो खाइन ना हो, खयानत नहीं होना चाहिए। कुछ लोग खयानत वाले होते हैं ना, लड़कियों के अंदर अगर ऐब नहीं रहता फिर भी वो ऐब बनाकर पेश कर दिया करता, अरे उसकी बेटी से तूने निकाह का पैगाम भेजा है, उसके अखलाक ऐसे हैं, उसके किरदार ऐसे, यहाँ बैठती है वहां बैठता है, ये सारी चीजें वो बयान कर देते। नहीं, हमें वो आदमी को मुंतखब करना चाहिए जो एतमाद के लायक हो। रिश्ते अगर हमने अपने बेटे के रिश्ते किसी के घर में हमने देना है तो उस लड़की से कोई छोटा सा रस्म कर लें, रस्म करने के बाद कि भाई हम आपके बच्चे को बहू बनाएंगे, लेकिन अभी हमारी स्थिति नहीं है, हम एक मुद्दत के गुजर जाने के बाद, छह महीने के बाद या दो तीन महीने के बाद या साल के गुजर जाने के बाद हम निकाह करेंगे अपने बेटे का, तो इससे ये होगा। और एक आदमी को हमने उसके ऊपर बिठा के रखा ताकि वो उसकी एक्टिविटीज को देखती रहे, उस लड़की की निगरानी करती रहे कि वो लड़की का आमदोरफ्त कैसा है, उसके घर में रहन सहन कैसा है, वो बोलती है तो कैसी बोलती है, क्या माँ बाप से उसके अखलाक कैसे हैं,
तो इससे एक अच्छा अंदाजा लगाया जा सकता है। लेकिन जो शख्स हमें बता रहा है उस घर के हाल अहवाल को, वो अच्छा आदमी होना चाहिए, अमानतदार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपस में लड़ाई है दो रिश्तेदारों में और वो पता चला कि किसी की बेटी के अंदर ऐब नहीं है, फिर भी वो ऐब लगाकर हमारे पास खबर दे रहा है। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना फरमाया, लयदखुलुल जन्नत काटियुन, रिश्तों को काटने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। तो हमें बहू को देखने के लिए दीनदारी को सबसे अव्वली शर्त रखना चाहिए। अब हम चलते हैं सहाबाए किराम की जिंदगी में, हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी में हम जब देखते हैं तो देखिए उन्होंने कैसी बहू मुंतखब किया। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने मामूल के मुताबिक पूरी बस्ती में चक्कर लगाते, चक्कर इस वजह से लगाते कि कोई भूखा ना सो जाए, कोई परेशान ना हो, कोई बीमार ना हो, किसी के घर में खाने की चीजें ना हो, तो वो चीजें उन्हें मुहैया की जाए, उनको लाकर दिया जाए। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु तवाफ कर रहे, घूम रहे हैं पूरी बस्ती में, बस्ती में घूम रहे हैं तो एक घर के पास से जब उनका गुजर हो रहा है तो गुजर होने के साथ एक लड़की की ये आवाज आती है, उसकी माँ ये कह रही होती है कि बेटी यहाँ पे आज दूध जानवर ने कम दिया है, लिहाजा तुम दूध में पानी मिला दो, कि बेटी तुम दूध में पानी मिला दो। तो बेटी ने कहा कि यकीनन अमीर अल-मोमिनीन के शान में ये खयानत होगी कि हम उनकी सल्तनत में रहने के बाद हम ये खयानत करें, धोखा दें इंसानों को, ये हम नहीं कर सकते। वो कहती रही, माँ ये कहती रही कि यहाँ पे उमर नहीं है, उमर देखने को नहीं आ रहा है, लिहाजा तू कर ऐसा कर कि पानी दूध में पानी मिला दो। वो बेटी उन्हें खातून ये कहती रही कि उमर नहीं देख रहा तो क्या हुआ, लेकिन उमर का रब तो देख रहा है, उमर नहीं देख रहे हैं यहाँ पे, अमीरुल मोमिनीन नहीं देख रहे हैं तो कम से कम उनका रब तो देख रहा है, तो लिहाजा मैं ये खयानत नहीं कर सकती, मैं दूध में पानी नहीं मिला सकती। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने सेक्रेटरी को हुक्म दिया कि उस घर पे निशान लगाया जाए, उस घर पे निशान लगा दिया गया। सुबह उन्होंने अपनी बीवी को भेजा कि मालूम करो क्या वो लड़की गैर शादीशुदा है या शादीशुदा है। जब वो आई और आने के बाद पता लगाया तो पता चला कि वो कुंवारी बच्ची थी। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फौरन हज़रत आसिम रजी अल्लाह तआला अन्हु का निकाह का पैगाम भेजा। हज़रत आसिम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जो कि हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के साहबजादे थे, उस लड़की से निकाह का पैगाम भेजा। और भेजने के बाद जब दोनों के निकाह हो गए तो निकाह होने के बाद जो बच्ची की विलादत हुई वो उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाही अलैहि हुए। बहुत अजीम हस्ती, बहुत ही अजीम हस्ती अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस माँ के शिकम से दुनिया में लाया, जिसके जरिए से इस्लाम का बहुत ज्यादा प्रचार और प्रसार हुआ। इस वाक्य से बताना मकसूद ये है कि देखिए कैसे उन्होंने न मालूमता को देखा, न उसके हसब व नसब को देखा, न उसके हुस्न जमाल को देखा, लेकिन उसके अंदर कितनी तकवा है, अल्लाह का कितना खौफ है, इस खौफ को उन्होंने देखा और देखने के बाद फौरन अपने बेटे का निकाह का पैगाम भेज दिया। लेकिन आज ये चीजें हमारे अंदर से खत्म होती जा रही है। उस उमर हस्ते आसिम के जो बेटे हुए उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाही अलैह, अल्लाह सुबहान व तआला ने उन्हें सल्तनत से नवाजा, वो गवर्नर हुए। बेशुमार उनके पास पैसे के अंबार आ गए, बहुत सारे खजाने आ गए, लेकिन वो अपनी बेटियों से ये कह रहे हैं कि मेरी बेटी क्या तू ये चाहती है कि तू जन्नत में जाए। तो यकीनन कई दिन ऐसे गुजरे कि उन लोगों ने सिर्फ और सिर्फ प्याज से और रोटी से अपनी जिंदगी गुजारी। पूरे साजो सामान है, पूरे मक्कतुल मुकर्रमा बिलाद अरब का खजाना उनके पास है, लेकिन फिर भी वो नहीं खा रहे। क्यों नहीं खा रहे? इस वजह से कि कहीं ऐसा ना हो कि जो आवाम की ये चीजें हैं इसके अंदर खयानत हो जाए। वो सिर्फ ये किसका नतीजा है? उस नेक खातून का नतीजा है कि जब खातून अच्छी हो तो उससे नस्लें जो चलती हैं यकीनन वो दीनदाराना नस्लें होती हैं और उससे बहुत ज्यादा फायदे उम्मत को मिला करती हैं। अगली हदीस में हम गौर करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला उखबिरुकुम बिखैरिन मा युकनजु अलमरअतु सालिहा इजा नजरा इलैहा सरतुहु वइजा गाबा अलैहा हफिज़तुहु वइजा अमरहा ताअतुहु। अबू दाऊद की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि मैं तुझे बतलाऊं कि दुनिया की सबसे बेहतरीन औरत कौन है, सबसे नेक खातून कौन है, सबसे अच्छी बहू कौन है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं बेहतरीन खजाना, दुनिया के सबसे बेहतरीन खजाना क्या मैं तुम्हें ना बताऊं?
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो नेक खातून है, वो नेक बीवी है, बीवी की शक्ल में वो नेक खातून है, जब उसका खाविंद उसकी तरफ देखे तो वो उसे खुश कर दे, जब उसका खाविंद उसकी तरफ देखे तो वो उसे खुश कर दे, और जब वो घर में मौजूद ना हो तो उसके इज्जत की हिफाजत करे। देखने का मतलब ये है, मिसाल के तौर पे आज हमारी घरेलू जिंदगियों में ऐसा होता है कि शौहर काम काज से थक हार के बाहर से आता है और हम अपना डिमांड रखना शुरू कर दिया करते कि घर में आज पानी मौजूद नहीं है, घर में ये सारी चीजें मौजूद नहीं है, जरूरत खाने पीने की चीजें नहीं है, बच्चों की स्कूल फी है ये कितने महीने से जमा नहीं हुए, ये बच्चा फला बच्चा बीमार है उसके दवाई का इंतजाम नहीं हो पा रहा है, ये सारी चीजें वो बंदा अगला बंदा बाहर से टेंशन लेके आ रहा है, अपने काम काज को देख के आ रहा है, ग्राहकों को के अलग अलग बातों को वो सुन के आ रहा है, और घर में आने के बाद कुछ और बातें सुनने को मिल जाती हैं, लिहाजा उसका जहनी तवाजुन बिगड़ जाता है, दिमागी संतुलन बिगड़ जाता है। अब उस संतुलन को सही रखने के लिए कभी आके मस्जिद के सामने बैठ जाएगा, कभी चौराहों पर बैठ जाएगा, कभी होटलों पर बैठ जाएगा, और बैठने के बाद यूं ही वक्त को जाया करेगा। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इस वजह से होता है कि हमने उसे परेशान करना शुरू कर दिया। होना तो ये चाहिए कि अगर वो बाहर से आता है तो उसकी खैर और खैरियत पूछी जाए, उसके हाल अहवाल पूछे जाए, उसके खाने पीने का अच्छा नज़म किया जाए, जो भी मैसर हो, कोई जरूरी नहीं कि वो चीजें लाके ना दे और हम वो चीजों को लाके हाजिर करें, ऐसा नहीं। जो चीजें घर में मौजूद है वो चीजें उसके सामने रखे जाए, और रखने के बाद वो खाने पीने से जब फारिग हो जाए उसके बाद हम अपने मुतालबात रखें, अपने सवालात को हम उसके सामने रखें, तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह उस पर सुनवाई भी होगी और नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत पे अमल भी होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जब उसका खाविंद उसकी तरफ देखे तो उसे खुश कर दे, खुश करने का मतलब यही है जो मैंने बताया, और जब वो घर में मौजूद ना हो। बाज मरतबा ये होता है शहरों में खसूसन ये चीजें देखने को मिलती हैं, शौहर कामकाज में चले जाया करते हैं, पास पास के पड़ोसी, चाहे वो हमारा भतीजा हो, चाहे वो हमारा भांजा हो, चाहे वो हमारा जेठ हो, ये सारे अफराद ऐसे होते हैं जो फराक में रहते हैं कि भाई जान, मामा जान, चाचा जान, ये कब अपने कामकाज में जा रहे हैं। वो शहर में जो बच्चे रहा करते हैं, कभी चाय का प्याला ले लेंगे और लेने के बाद कहे भाभी जान भैया दिख नहीं रहे कहाँ चले गए, चाचा जान चाची जान ये चाचा दिख नहीं रहे कहाँ चले गए, या इस तरीके से मामी कहाँ है मामू को, तो अब इतने में औरतें फौरन उछल जाती, शोर वावेला करना शुरू कर दिया करती, अरे तेरे चाचा को क्या फिक्र है, तेरे मामा को क्या फिक्र है, और मेरे शौहर को क्या फिक्र है, उन्हें तो कोई फिक्र नहीं। अब इतने में बातों का आगाज हो जाया करता है, शुरुआत हो जाया करती है। बाद ऐसे हमारे पास फोन आते हैं कि बहुत सारे ऐसे घनिष्ठ रिश्ते होते हैं जो आज तार तार होते हुए नजर आ रहे हैं, मामा भांजे के रिश्ते, चाचा चाची भतीजे के रिश्ते, बहुत सारे ऐसे रिश्ते हैं जो आजकल माशरे में बिगाड़ का जरिया बन रहा है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बच्चा हद बलूगत को पहुंच जाए, जब बच्ची हद बलूगत को पहुंच जाए, तो सबसे पहले उसे जब उस लड़के के लायक लड़की मिल जाए, लड़की के लायक लड़का मिल जाए, तो उसमें ताखिर नहीं करनी चाहिए, वह फौरन निकाह के बंधन में उसे बात देना चाहिए। इससे माशरे में अच्छाइयां उत्पन्न होती हैं, और अगर हमने ऐसा नहीं किया तो यकीनन जिनाकारियां बदकारियां उत्पन्न होगी, जिससे पूरी दुनिया की फिजा खराब और बर्बाद होती हुई नजर आएगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं आगे जब वो घर में मौजूद ना हो तो उसकी इज्जत की हिफाजत करें। उसकी इज्जत की हिफाजत करने का मतलब ये है कि सोशल बाइकॉट करें। अगर कोई आ रहा है कहे कि भाई तेरे मामू नहीं है आने की जरूरत नहीं, तेरे चाचा नहीं है आने की जरूरत नहीं, ऐसे वक्त में जब बच्चा बालिग हो जाता है ना तो बहुत सारे ऐसे शरारतें उत्पन्न होने शुरू हो जाती हैं, और इंसान ना चाहते हुए भी शैतान के बहकावे में आ जाता है, और जब वो उसे हुक्म दे तो उसकी फरमाबरदारी करे। यानी शौहर ने हुक्म दिया, अगर पानी का मुतालबा किया फौरन उसके हुक्म की तामील की जाए, या उसने या हमने उसे हुक्म दिया कि ये चीजें आज होनी चाहिए, तो उसकी भी जिम्मेदारी बनती है कि वो भी हुक्म की तामील करे, उसके लिए जिंदगी के जरूरियात को पूरा करने के लिए कोशिशें करे। आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि निकाह खाविंद बीवी के दरमियान एक मुआहदा है, ये आपस में एक मुआहदा हुआ करता है, अगर वो दोनों इस मुआहदे की पासदारी करें तो एक कामयाब और अच्छी जिंदगी गुजरा करती है। यानी दोनों का ख्याल रखना बहुत जरूरी है। पता चले बीवियां सिर्फ तकलीफें उठाती रहें और शौहर उसे नजरअंदाज करता रहे तो इससे भी रिश्तों के अंदर तनाव पाया जाता है, जिससे रिश्ते आगे चल के टूट जाया करते हैं। दोनों की यह जिम्मेदारी बनती है कि एक दूसरे का ख्याल रखे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास यानी मस्जिद नबवी में अल्लाह के रसूल का हुजरे मुबारक था, घर था। अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बहुत छोटी खातून थी, कम उम्र में ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई हुई थी। तो ऐसे वक्त में मजूसी लोग आए,
मस्जिद नबवी के सामने यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के सामने कुछ मजूसी लोग आए। मजूसी उसे कहते हैं जो लोग आज आग के पुजारी होते हैं। आग के पुजारी आए और उन लोगों ने कलाबाजियां दिखानी शुरू कर दी। कलाबाजियां यानी कुछ चीजें लेते हो, चाहे वो मिट्टी का तेल हो, केरोसिन ऑयल हो, और मुंह में लेने के बाद वो आग में फूंक मार रहे हो, उससे आग के शोले भड़क रहे हो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने मुतालबा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पूछा, क्या आप देखना चाहती हैं, क्या आप इसके कारनामों को देखना चाहती हैं, यानी जो मजूसी मैजिक दिखा रहे हैं, सर्कस दिखा रहे हैं, आप उसे देखना चाहती हैं? तो हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि हाँ, मैं देखना चाहती हूँ। इतने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दरवाजे पे खड़े हो गए, अपने दरवाजे पे खड़े हो गए, और अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपनी पूरी मुबारक को अल्लाह के रसूल के कंधे पे रख दी, अल्लाह के रसूल के कंधे पर रख दी, और वो सामने जो मजूसी थे वो नाटक दिखा रहे थे, वो मैजिक दिखा रहे थे, यानी कभी आग निकालना, कभी सर्कस दिखाना, अलग अलग कारिस्तानियां दिखा रहे थे। और अम्मा आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा मुसलसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर ठूरी रखी हैं और उन मनाजिर को देख रही हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्त गुजरने के बाद पूछ रही हैं, अब काफी हैं? फिर अम्मा आयशा कहती हैं कि नहीं, थोड़ा और मैं देखना चाहती हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर और इंतजार किए। फिर थोड़ी देर के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि या हमीरा, क्या और तो देखना चाहती हैं? फिर अल्लाह के हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, थोड़ी देर और अल्लाह के रसूल, मैं देखना चाहती हूँ। तो लिहाजा जितनी देर तक उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतनी देर तक खड़े रहे। इस हदीस से ये बात वाज़ह होती है कि शौहर की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपनी बीवियों का ख्याल रखे, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का ख्याल रखे, और खातून की भी ये जिम्मेदारी बनती है कि उनका ख्याल रखे। इसी तरीके से घरेलू जिंदगी में देखिए, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा खफीफल जिस्म थी, हल्के जिस्म की थी, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते, दोनों में दौड़ लगता, कभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे हो जाते, कभी हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आगे हो जाती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब दोनों दौड़ लगाती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कदम को थोड़ा पीछे कर लेते, खींच लेते। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा छोटी बच्ची थी, वो जब आगे निकल जाती तो वो खुश हो जाती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते, या हमीरा, आज तो तू हमसे सबकत ले गई। लेकिन जब वो भारी जिस्म की हो गई तो ऐसे वक्त में वो पीछे रह जाती, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे हो जाते। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते कि मैं, ए आयशा, मैं तुझसे सबकत ले गया, मैं तुझसे बाजी ले गया। जी, आपस में मोहब्बत और आपस में एक पासदारी का एक लिहाज रखते हुए इस अमल को अंजाम दिया ताकि उम्मत की माओं को, उम्मत की बहनों को, उम्मत के भाइयों को ये पता चल जाए कि इस तरीके से घरेलू हमारी जिंदगियां होनी चाहिए। जो शादीशुदा जिंदगी है उसके अंदर इस तरीके से आपस में मोहब्बत तकसीम किया करना चाहिए। एक बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खा रहे थे, सही अल बुखारी की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खा रहे थे। अरब का ये दस्तूर है कि दस्तरखान पे बड़ी बड़ी बोटियां हुआ करती थी, बड़े जानवर काटे जाते, बड़े बड़े गोश्त के पीसेज होते और उसे उबाल के बनाया जाता। दस्तरखान लाया गया, दस्तरखान पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे और गोश्त तनाउल कर रहे थे। गोश्त तनाउल करने के बाद अल्लाह के रसूल ने बोटियां उठाई, आपने खाया, अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा भी प्लेट से ली और लेने के बाद उन्होंने भी खाया। लेकिन जब खाने के बाद हज़रत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने प्लेट में रख दिया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे लिया और लेने के बाद पूछा, या हमीरा, अयना अंत तअकुल, कि तुमने कहाँ से खाया, किस हिस्से से खाया? फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी जगह से खाया। तो इस जिंदगी से, नबवी जिंदगी से हमें यह पता चल रहा है कि घरेलू जिंदगी हमारे ऐसे होनी चाहिए। तो इसको सीखने का एक निज़ाम है, जब तक हम मस्जिद से करीब नहीं होंगे, जब तक हम दरस दुरूस में शामिल नहीं होंगे, उस वक्त तक हम इन चीज़ों को नहीं सीख सकते। हमें अपने बच्चों को दरस दुरूस में भेजना चाहिए। मस्जिद में अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ईशा के बाद दर्स होता है, फजर के बाद दर्स होता है, बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई जाती हैं जिससे हमारी जिंदगियों के अंदर तब्दीलियाँ आ जाए, हमारे घरेलू निज़ाम के अंदर तब्दीलियाँ आ जाएँ, ऐसी ऐसी बातें गुजर जाया करती हैं। तो हमें इसके लिए वक्त निकालना चाहिए। उसके बाद हम आगे गौर करते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, फत्तकुल्लाह फिन निसाई फइन्नकुम अखज़्तुमुहुन्ना बिअमानिल्लाह। हज़रत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा यानी आखिरी खुतबा में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान फरमाया कि तुम औरतों के बारे में अल्लाह सुब्हानहु व तआला से डरते रहना, क्योंकि तुमने उन्हें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के जिम्मे पर लिया है। यानी जब निकाह कि महफिलें मुनाकिद की जाती है, ऐसे वक्त में जो खुतबात पढ़े जाते हैं, गोया कि वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला के
उसूलों का वास्ता देने के बाद वो हलाल की जाती है, चाहे वो हमारी बच्चे दूसरे के निकाह में आए या दूसरे की बच्ची हमारे बच्चे के निकाह में आए, तभी इस अमल को अंजाम दिया जाता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि डरते रहना चाहिए, खातून के सिलसिले में भी डरते रहना चाहिए। आजकल घरेलू जिंदगी में अक्सर उतराव चढ़ाव आते हुए नजर आ रहे हैं, बाज मरतब ये होता है कि रिश्ते हमारे टूटते और बिखरते हुए नजर आ रहे हैं। बहुत सारी ऐसी बच्चियां हैं जो घरों से आती हैं और आने के बाद वो ऐसी ऐसी चीजों का मुतालबा करती है, उनके घर के अंदर चाहे वो एक डब्बा भी ना हो, कुछ भी ना हो घर के अंदर, लेकिन ससुराल में आने के बाद वो सारी चीजें मौजूद होनी चाहिए, इसका मुतालबा करती हैं। तो जो फजूल मुतालबा है उसकी पूरा उसकी तकमील नहीं की जा सकती, उसे अच्छे ढंग से समझाया जा सकता है, वास्ता दिलाया जा सकता है, उसे समझाना चाहिए और अच्छे वाकियात उसे बताना चाहिए। जब हम उसे सहाबा और सहाबियात के वाकियात हम बताएंगे तो यकीनन उसके अंदर तब्दीलियां आएंगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से बहुत ही अच्छे अंदाज से पेश आया करते थे, और अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से बेशुमार ऐसी रिवायतें मौजूद हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम नकल व हरकत को हज़रत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा नकल किया करती थी। अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि जब नबी अलैहिस्सलाम पे पहली वही नाजिल हुई, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कांपने लगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कांपने लगे। तो कांपने लगने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं जम्मिलूनी जम्मिलूनी कि मुझे चादर उढ़ाओ, मेरे ऊपर चादर ढाप दो। तो हज़रत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहने लगी, हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने उन्हें चादर से ढांप दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खौफ जाता रहा, जो खौफ के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुलव्वस थे वो जब दूर होता रहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें पूरा हाल अहवाल सुनाया। तो हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि यकीनन हरगिज़ नहीं, आपको बशारत है अल्लाह सुबहान व तआला की तरफ से, अल्लाह की कसम अल्लाह तआला आपको कभी रुसवा नहीं करेगा, अल्लाह सुबहान व तआला कभी आपको रुसवा नहीं करेगा, अल्लाह की कसम आप तो सिला रहमी करते हैं, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तो दूसरों के साथ हमदर्दी करते हैं, आप सच बोलते हैं, दूसरे के बोझ को आप खुद उठाते हैं, और जिसके पास कुछ भी ना हो उसे आप कमा कर देते हैं, मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं, उसका हक अदा करते हैं। अब देखिए इस हदीस में ये बताया जा रहा है, उम्मत की माँ उम्मत की बहनों को ये बताया जा रहा है कि हमें कैसे घरेलू जिंदगी में किस तरीके से पेश आना चाहिए। हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब वही नाजिल हो रही है, जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आपको प्रेशराइज कर रहे हैं तो हज़रत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कपकपी तारी हो जाती, आपके जिस्मों पर कपकपी तारी हो जाती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कांपने लगते। ऐसे वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते कि मुझे चादर उड़ाओ, चादर खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा फौरन हुक्म की तामील करती, चादर उड़ा देती। चादर उड़ाती ही नहीं, सिर्फ उड़ाने के बाद उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देती है, अल्लाह के रसूल अल्लाह सुबहान व तआला आपको रुसवा नहीं करेगा, अल्लाह सुबहान व तआला आपको परेशान नहीं करेगा, अल्लाह सुबहान व तआला कभी आपको मुसीबतों के अंदर नहीं डालेगा। क्यों? क्योंकि आप दूसरों की मुसीबतों को दूर करते हैं, दूसरी की तकलीफ को दूर करते हैं, दूसरों को खाना खिलाते हैं, दूसरों को बोझ को उठाते हैं। इस हदीस से हमें यह बताया जा रहा है, उम्मत की माओं को यह बताया जा रहा है कि घरेलू जिंदगी में हमें इस तरीके से अमल इख्तियार करना चाहिए। यानी अगर कभी कोई शौहर हमसे मुतालबा करता है तो उसकी हुक्म की तामील करनी चाहिए और उसके साथ अच्छे से हमें पेश आना चाहिए, उसकी जरूरतों को, अगर वो परेशान हाल है, उसके पास बहुत सारे बोझ हैं या वो कर्ज के अंदर डूबा हुआ है तो क्विकली कर्ज का दिफा नहीं किया जा सकता, घर में अचानक खजाने हमारे घर में नहीं आ सकते तो उसका इंतजाम करने में कुछ वक्त लग सकता है, तो हमें तसल्ली देना चाहिए कि आपको घबराने की जरूरत नहीं, हमा वक्त आपके साथ हैं, आपके दुख दर्द में हम हमेशा काम आने वाले हैं। जैसे हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रही है, हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपने शौहर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परेशानी को कम कर रही है किस तरीके से, इन बातों से हमें पता चला। एक सहाबी के बारे में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि आप फिर बाहर जाएं और बाहर से कुछ पैसे वगैरह कमा के आए। एक मदद के बाद उनका शौहर जब बाहर से कमा कर आता है तो उनका बेटा फौत हो जाता है, उम्मे सुलेम का बेटा जो है वो फौत हो जाता है। फौत होने के बाद वो अपने शौहर के साथ बहुत ही अदब और एहतराम के साथ पेश आती हैं, खिलाती हैं पिलाती हैं, खिलाने पिलाने के बाद अच्छे से फिर उन्होंने अल्लाह सुबहान व तआला का वास्ता देकर कहा कि अगर अल्लाह सुबहान व तआला ने हमें कोई नियामत दी हो, कोई अच्छी चीज दी हो, सबसे कीमती चीज दी हो और अल्लाह सुबहान व तआला उसे फिर ले लें तो फिर उसमें क्या बनेगा।
फिर उसमें उन्होंने कहा कि यकीनन वो अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह सुबहान व तआला के फैसले पर हमें राजी होना चाहिए। तो इस हदीस से भी अल्लाह सुबहान व तआला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हमें यह पैगाम पहुंचा रहा है कि हमें हमेशा हर मुसीबत में, हर तकलीफ में, हर परेशानियों में शौहर के साथ देना चाहिए, उसके साथ रहना चाहिए, उसके बोझ को हमें हल्का करना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक शौहरों के ऊपर बीवियों के हुकूक हैं और बीवियों के ऊपर शौहर के हुकूक हैं। बुखारी की रिवायत है, अल्लामा अल्बानी ने भी इसे सही कहा है, अला अल्लकुम अला निसाइकुम हक्कन वली निसाउकुम अलैकुम हक्कन, दोनों के एक दूसरे पे हुकूक हैं। तो लिहाजा हमें हुकूक का पासो लिहाज रखना चाहिए। ये सारी बातें जो मोटी मोटी बातें आजकल माशरे में आती हैं, पर अल्लाह सुभान व तआला ने खुद कहा रिजाल कवामून अला निसा कि हमने औरतों पर मर्दों को सरदारी बख्शी है। लेकिन आजकल इसका जोग्राफिया ही बदल दिया गया, आजकल औरतें मर्दों पर हाकिम होती हुई नजर आ रही हैं। हालांकि अल्लाह सुबहान व तआला का कुरान तो ये कह रहा है कि हमने मर्दों को हाकिमियत बख्शी है, लिहाजा मर्द की हैसियत औरत पर ऐसी है जैसे सरदार की है। मर्द की जिम्मेदारी बनती है कि वो खाने पीने की चीजें, घरेलू निजाम, रहन सहन का इंतजाम और इंसराम वो मर्द की जिम्मेदारी बनती है। लिहाजा मर्द कभी ये औरत से मुतालबा ना करें कि ये चीजें हमारे घर में क्यों नहीं है, और औरत की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो उसका उसकी इफ्फत का, उसकी पाकदामनी का, उसके साजो सामान का, उससे उसके बच्चों का भरपूर ख्याल रखें। तो लेकिन इसका जोग्राफिया कैसे बदल दिया गया, अन्निसाउ कवामून अला रिजाल, शहरों में जाकर देखें कि बहुत सारी ऐसी खवातीन कल कारखानों में जाया करती हैं और जाने के बाद उसे कुछ पैसे हासिल करती हैं और पैसे हासिल करने के बाद उनके अंदर अकड़न पैदा होती है और वो शौहर को ही बजाना शुरू कर दिया करती हैं। उल्टी सीधी बातें गोया के इससे घरेलू निजाम दरहम बरहम होता हुआ नजर आ रहा है। तो हमें अपनी जिम्मेदारियों को समझना चाहिए, शौहरों को भी नसीहत करनी चाहिए, अच्छी नसीहत करनी चाहिए और उन्हें तैयार करके हमें मस्जिद में भेजना चाहिए। वह हमारी जिम्मेदारी है। अगर हमने नहीं भेजा तो वो अगर यकीनन शौहर चुपके से चला आया, अगर वो जन्नत में जाने लगा और हम जहन्नम में जाने लगे तो हमारा क्या बनेगा। वो उसे अपने कब्र में जाना है, हमें अपने कब्र में जाना है। तो लिहाजा हमें अपनी फिक्र करनी है, उसे अपनी फिक्र करनी है। तो अपनी फिक्र करने के लिए हमें अपने आप को तैयार करना है, अपने बच्चों को तैयार करना है, नमाज का खुसूसन अहतमाम करना है और नमाज के बाद दुआओं का अहतमाम करना है। दुआएं इस तरीके से होनी चाहिए कि अल्लाह हमारी घरेलू जिंदगियों में आपस में इत्तेफाक, इत्तेहाद, मोहब्बत पैदा फरमा, घरेलू जिंदगियों से झगड़े और नफरतों को दूर फरमा। हमारे बच्चों को या अल्लाह तो हम सब के हुक्म की तामील करने वाला बना, माँ बाप की खिदमत गुजार बना। इस तरीके से माँ की दुआएं कलिमात निकलनी चाहिए। जब ऐसे हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी में इस अमल को इख्तियार करेंगे तो इंशाल्लाह हमारा घरेलू निजाम अच्छा होगा और घर में जो परेशानियां, दुख तकलीफ आ जाया करती है इससे हम महफूज रहेंगे। लड़ाई झगड़े जो अनजाने जाने अनजाने में हो जाती है, अगर शौहर नमाजी होगा, मस्जिद में आएगा तो जाहिर सी बात है हर दो दो घंटे के बाद अजान हो जाया करती है, दो तीन घंटे के बाद वो बार बार मस्जिद आएगा। अगर वो गुस्से में भी आ रहा है तो अजान हो गई, हम उसे कहें कि जा भाई मस्जिद पढ़ के नमाज पढ़ के आ, तो गोया कि उसका मस्जिद में आया, वजू किया, वजू करने के बाद उसके गुस्से ठंडे हो गए, फिर जब वो घर में आएगा अपने बच्चों के साथ अच्छा पेश आएगा। तो हमें उसको तैयार करना है, इसके लिए तैयार करना है, हमारी ये जिम्मेदारी बनती है। वरना हम अल्लाह सुबहान व तआला की अदालत में हमारी जब पेशकश होगी, अल्लाह सुबहान व तआला कहेगा वमताज़ यौम अय्युहल मुजरिमून कि बेनमाज ख़वातीन को अलग किया जाए और नमाज पढ़ने वालों को अलग किया जाए। उसके बाद अल्लाह सुबहान व तआला कहेगा वमताज़ यौम अय्युहल मुजरिमून, उसके बाद अल्लाह कहेगा कि अल्यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम कि इनके मुंह पे ताले लगा दिए जाएं। उसके बाद हमारे आज़ा बोलेंगे, हमारी जबान बोलेंगे, हमारे हाथ, अगर हमने जबान पर अल्लाह ने ताला लगा दिया, हमारे हाथ बोलेंगे, हमारी आंख बोलेंगे, हमारा पैर बोल रहा होगा, अल्लाह सुभान व तआला किन किन चीज़ों को हम झुठलाएंगे, वहां हम लाजवाब हो जाएंगे। लिहाजा आज अल्लाह सुभान व तआला ने हमें मौका गनीमत इनायत किया है तो हमें इसकी कदर करनी चाहिए, इन उसूलों पर हमें अमल करने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह सुभान व तआला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह सुभान व तआला इन्हीं बातों पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन दीन की सही समझ अता फरमाए। या अल्लाह छोटे बच्चों को माँ बाप का खिदमत गुजार बनाए। या अल्लाह घरेलू जिंदगियों में अल्लाह जो नाचाकियां परेशानियां हो जाती हैं अल्लाह तो अपने आप को करम से दूर फरमा। या अल्लाह आपस में भाई और बहनों को, माँ और बच्चियों को या अल्लाह तो खुलूस लिल्लाहियत के साथ घरेलू जिंदगी में इफ्फत के साथ, पाकदामनी के साथ रहने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमा, जो परेशान हाल उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो मकरूज हैं कर्ज में डूबे हुए हैं या अल्लाह उनके लिए गैबी खजानों से कर्ज का इंतजाम फरमा। या अल्लाह जिनके घरों में बच्चियां बिन बियाई बैठी हुई हैं या अल्लाह गैबी खजानों से असबाब मुहैया फरमा। या अल्लाह जो लड़के वाले
या अल्लाह तआला तशनी लानत और मलामत के शिकार हैं, या अल्लाह उनके लिए भी हलाल जायज रिश्ते अता फरमा, या अल्लाह तमाम छोटी बड़ी परेशानियों को दूर फरमा कर, या अल्लाह सुनने सुनाने वाले अमाल को शर्फ कबूलियत से नमाज कर, या अल्लाह हमारी माओं और बहनों और बच्चियों को या अल्लाह तू कबूलियत से नमाज कर, या अल्लाह खैर का जरिया बना दे, जन्नत में दाखिले का सबब बना दे, या अल्लाह हम सबको जन्नत अल-फिरदौस में जगह इनायत फरमा। अल्लाहुम्म तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर कोई सवाल हो तो आप सवाल कर सकती हैं, जो बातें